अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब चैनल आज कब सब करिए चाहूँगा। हमारी बजाज पल्सर 150 है और इस बाइक में क्लच में बहुत ज़्यादा अजीब सी आवाज़ है। चल मैं आपको दिखाता हूँ। तो हमारी बजाज पल्सर 150 है और क्लच के साथ साथ इस बाइक की क्लच प्लेटें भी ख़राब हो चुकी हैं और इसके इंजन के बोल्ट भी पूरे लूज़ होकर गिर चुके हैं। तो आखिर क्या रीज़न की वजह से बोल्ट इससे गिरे हैं? तो इस बाइक का जो बैलेंसर है, बॉडी बैलेंसर जिसको हम सीजर गियर भी बोलते हैं, तो वो बजाज से काफ़ी लॉन्ग टाइम से वो बैलेंसर आ रहा है। तो कंपनी ने अब उसका मॉडल बैलेंसर का चेंज कर दिया। पहले लोहे का बैलेंसर आता, अब जो आता फाइबर का आता है। तो चलिए मैं आपको इसको स्टार्ट करके आपको इसकी आवाज़ भी सुनाता हूँ। तो जैसे कि आपने इसकी आवाज़ सुनी, क्लच में खटखट की एक आवाज़ आ रही है। तो इसका जो सीजर गियर है वो ख़राब हो चुका है। चलिए मैं आपको इसको ओपन करके दिखाता हूँ कहाँ से ख़राब हुआ। मैं इसमें नया बैलेंसर फिक्स करूँगा, तो उसके बाद फिर मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाऊंगा। तो अब इसका पूरा क्लच कोड मैं ओपन करता हूँ। तो बजाज पल्सर 150 है, तो उसका बैलेंसर 180 और 220 अवेंजर, बजाज पल्सर अवेंजर, बजाज पल्सर 220, 200 पल्सर। तो इन सारी बाइक का बैलेंसर सेम ही होता है। चले अब इसका बैलेंसर ओपन करते हैं। तो अब मैं इसका पूरा क्लच ओपन कर रहा हूँ, तो मैं आपको दिखाता हूँ आखिर वो सीजर गियर जो बैलेंसर है वो कहाँ से ख़राब हुआ है। तो पूरा क्लच मैं इसका ओपन करके आपको दिखाता हूँ। तो अब मैंने इसका क्लच कवर इसका ओपन कर लिया। तो क्लच प्लेटें भी इसकी पूरी जल चुकी हैं। तो जो इसकी बैलेंसर की आवाज़ थी, चलिए मैं आपको उसका बैलेंसर भी दिखाता हूँ खोल के। और वो पूरा फाइबर का बैलेंसर होता है हमारा, इसका बॉडी बैलेंसर जिसको हम सीजर गियर बोलते हैं। तो क्लच प्लेट इसकी पूरी जल चुकी हैं। तो आई थिंक इसका क्लच आउटर भी मेरा ख्याल से ख़राब हो गया होगा। तो ये तो ओपन करके पता चलेगा। तो क्रैंक रोटर हमने खोल लिया इसका। तो क्रैंक रोटर में कितना ज़्यादा इसमें कचरा जमा है। तो हमें जब हम पाँचों हम ऑयल चेंज कराएं तो हमें क्रैंक रोटर ज़रूरी खुलवा के क्लीन करवाना चाहिए। जो हमारी बाइक 10-12 किलोमीटर एक सर्विस पे चल जाते तो हमें क्रैंक रोटर ज़रूर क्लीन कराना चाहिए। इससे हमारी क्रैंक की लाइफ ज़्यादा बड़ी रहती है। जब ये रोटर हमारा बंद हो जाए तो क्रैंक में ऑयल नहीं जाएगा हमारी बाइक में। तो क्लच प्लेट हमने इसकी खोल ली है। तो निकालते हैं क्लच प्लेट को बाहर। भाई साहब जो गाड़ी गर्म हो रही है ना, तो निकालते हैं बैलेंसर। तो समय पहले मैं आपको इससे क्लच प्लेट भी दिखा देता हूँ। ये आ गई इसकी क्लच प्लेट है। तो क्लच प्लेटें पूरी जल चुकी हैं इस बाइक की और काफ़ी ज़्यादा गर्म हो रही हैं। प्रेशर प्लेटें भी ख़राब हो चुकी हैं। तो लेज़र प्लेट तो पूरी ख़राब हो चुकी है। और ये इसका सेंटर है, सेंटर तो ख़राब नहीं हुआ है। सेंटर को हम क्लीन करेंगे पूरे सेंटर को। और ये इसकी क्लच हब है, क्लच हब भी पूरी क्लीन है। और लेकिन हाँ, क्लच प्लेट इसकी बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुकी हैं। गाइस देखें, पूरा मेटल इसका ख़राब हो चुका है क्लच प्लेट का। वो हमारी बैलेंसर की थी। तो देखें ये पूरा इसके यहाँ से बैलेंसर पागल है, ख़राब हो गया है। तो अब मैंने इसका ये सीजर के निकाल लिया है बैलेंसर, बॉडी बैलेंसर। तो देखें इसका पूरा यहाँ से स्प्रिंग टूट चुका है दोनों साइडों का। तो अब हम जो इसको चेंज करेंगे इस बैलेंसर को। तो ये हमारा सीजर गियर है, ये हमारी हर पल्सर में होता है और इसका टाइमिंग सेट होता है। तो इस सीजर गियर जो पूरा ख़राब हो चुका है, स्प्रिंग पूरे इसके टूट चुके हैं, ये मूविंग नहीं करते। मैं आपको नया भी दिखाऊंगा नया कैसा होता है। तो ये इसका पूरा क्लच हमने ओपन कर लिया है। तो चले हम इसको ओपन करता हूँ बैलेंसर को। ये हमारा न्यू बैलेंसर है जिसको हम सीजर गियर बोलते हैं। तो ये हमारा न्यू है। तो देखें बिल्कुल सही है। और ये इधर की स्प्रिंग भी एकदम बिल्कुल परफेक्ट काम कर रहा है। और जिस इंजन में खटखट की आवाज़ आ रही थी वो इसी बैलेंसर की आ रही थी। तो न्यू बैलेंसर है और ये हमारा ओल्ड वाला बैलेंसर है। देखें पूरा बैलेंसर फ्री घूम रही है और ये फ्री नहीं घूमना चाहिए। तो ये हमारा बैलेंसर ख़राब हो गया, इसके अंदर के स्प्रिंग टूट गए। हालांकि रिपेयर हो जाता है, लेकिन रिपेयरिंग में स्मूथनेस जो आती है आवाज़ वो नहीं निकल पाती उसमें, लेकिन साउंड रहती है। तो ये गरारी मार्केट में मिल जाती है, लेकिन हमें गरारी नहीं चेंज करना है। तो हमें पूरा बैलेंसर ही चेंज करना है। ओके गाइस, तो ये हमारा बजाज पल्सर 150, बजाज की ऑलमोस्ट सारी बाइक में ये आता है बैलेंसर हमारी। तो चलें फिक्स करते हैं इसको और मैं आपको इसको कोड भी दिखा देता हूँ। तो ये आगे इसका कोड और कलर प्लेट मैं आपको दिखा देता हूँ हमारी बाइक की।
प्लेटें बजाज की होती हैं और ये आ गया इसका कॉर्ड। तो अभी सब फिक्स करते हैं सारा पूरा पार्ट और फिर उसके बाद फिर मैं आपको इस बाइक की आवाज़ सुनवाता हूँ। तो अब हमारी बाइक जो है ओवरऑल पूरी कंप्लीट हो चुकी है, जिसका जो बैलेंसर जो हमारा ख़राब हो चुका है, जिसमें काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रही थी इंजन में, तो हमने इस बाइक का बैलेंसर कंप्लीट कर दिया। तो चले मैं आपको इसकी आवाज़ भी सुनाता हूँ। तो देखा पहले कितना ज़्यादा डिफरेंट था और अब कितना ज़्यादा डिफरेंट है इसका इंजन का साउंड। तो चले मैं आपको इसको स्टार्ट भी करके आपको इसकी आवाज़ भी सुनाता हूँ। तो देखें पहले बहुत अजीब सी खुर की साउंड आ रही थी। जब हमने इसका बॉडी बैलेंसर सीजर गियर चेंज करा तो देखा इस बाइक की आवाज़ बिल्कुल एकदम ओके हो चुकी है और हमारी बाइक पूरी कंप्लीट हो चुकी है। तो हमारी बाइक के पहले इंजन में काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रही थी। तो देखा मैंने इस बाइक का पूरा बैलेंसर चेंज करा, जैसे कि मैंने आपको पूरा वीडियो में दिखाया हमने अपनी बाइक का कैसा बैलेंसर चेंज करा और कैसे बैलेंसर की आवाज़ आती है। अगर हमारी बाइक में ये बैलेंसर का इश्यू आता है तो उसको ज़रूर उसको सॉल्व करा और बाइक ऐसे नहीं चला। अगर ऐसे ही चलाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हमारे बाइक के क्लच में आना शुरू हो जाएगी और हमारी बाइक के जो मिरर हैं साइड वाले और उसमें भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी, वो वाइब्रेशन ज़्यादा आना शुरू हो जाएगी। क्यों वो बॉडी जो उसका बॉडी बैलेंसर है वो अच्छे से नहीं वर्किंग करेगा और नहीं वर्किंग करेगा तो हमारी बाइक में वाइब्रेशन का इशू आना शुरू हो जाएगा। तो बजाज पल्सर 150 का हमने सीजर गियर पूरा कंप्लीट कर दिया और इस बाइक की आवाज़ भी एकदम ओके हो चुकी है, जैसे कि आप देख सकते हैं इस बाइक को। तो हम अपनी बाइक की सीजर गियर की प्रॉब्लम ऐसे सॉल्व कर सकते हैं अगर हमारी बाइक की सीजर गियर में आवाज़ आ रही है तो।